الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والصلاة والسلام على سيد الأولين والصلاة والسلام على سيد الآخرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والصلاة والسلام على سيد الأولياء والصلاة والسلام على سيد الأتقياء والصلاة والسلام على سيد الأصفياء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان الحكيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال الله تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال الله تعالى ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال الله تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وقال الله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم رواه مسلم أيضا عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم ثم يظهر الكذب رواه النسائي وقال عليه الصلاة والسلام تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما وعن عثمان بن عفان قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں کے معنی آسمان سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں اور قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار اور وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا ہمیں پاس نہیں اے اللہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے آمین اور دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے آمین اور تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوزے صدیق دے جوانوں کو سوزے جگر بخش دے میرا دل میری نظر بخش دے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں ہم سب سے پہلے خالق کائنات کامل الذات محمود الصفات الہ العالمین احسن الخالقین اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ اقدس میں شکر کے کلمات بجا لانا چاہتے ہیں کہ اس نے
अपने बेहद बेहिसाब फजलो करम से और अपने हबीब इमामुल अंबिया शाफी रोजे जजा रसूल अरबी पैगंबर इस्लाम नबी आखिर ज़मा सैयदना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल में मुल्क हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ तारीखी इल्मी अदबी और जंग आज़ादी में बुनियादी खिदमात का फरीजा अंजाम देने वाले शहर कानपुर जिसको अल्लाह ताला ने आज से 223 साल पहले ज़िला बना दिया था 1803 में, जिसके पास एक छावनी है कैंट 1876 में जिसको बाकायदा अंग्रेज़ों ने कायम किया था। इस शहर में उलमाए किराम की आमद को 750 साल नहीं इससे ज़ायद अरसा गुजर चुका है। इल्मी शहर, दीनी शहर, अखलाकी शहर, मेहमान नवाजी वाला शहर कानपुर, खालिस लफ्ज़ कानपुर पर गुफ्तगू की जाए तो बहुत देर तक गुफ्तगू की जा सकती है। 21 मरतबा तो खाली शहर कानपुर की स्पेलिंग बदली गई है। शहर कानपुर के नाम 21 बार बाकायदा तब्दील हुए हैं। मैं अर्ज़ कर दूँ आपसे, एक अज़ीम-ओ-शान तारीख साज बारौनक बाबरकत दीनी इजलास जलसा दस्तार बंदी मदरसा फैजुल कुरान का ये कारनामा आपके सामने मौलाना मोहम्मद यासीन साहब सल्लमहुल्लाहु ताला अज़्ज़ा व जल्ला की काविश जमीला, उनके मुतदय्यिन और उनके सदाकत पसंद असातज़ाए कराम की कुरानी खिदमत आपके सामने है। इन 22 हुफ़ाज़े कुरान पर बंदी हुई सरसब्ज़ शादाब हरी बाकायदा दस्तार के जरिए से आपके सामने है। माशाल्लाह, अल्लाह ने कुरान मजीद में 86,700 अल्फाज नाज़िल फरमाए। उन सीनों के अंदर अल्लाह ने कुरान मजीद के लफ्ज लफ्ज को बाकायदा पूरी तरह मनकूश फरमाया, महफूज फरमाया, तब जाकर के इनको ये आज का अज़ीम शान बारौनक बाबरकत ईमान अफरोज दिन देखने को मिला है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, कुरान मजीद के जिसके नुज़ूल को 1458 साल हो रहे हैं, आज बड़े अफसोस की बात है जिस वक्त इस अज़ीम-ओ-शान तारीख साज दीनी जलसे की पुरखलूस दावत हमारे रफ़ीक़ मुकर्रम मुबल्लिग़ दीन इज़्ज़त माँ बाली जनाब हज़रत अल-हाज मौलाना मोहम्मद अंसार अहमद साहब जामिई मद्दज़ अली ने पेश फरमाई तो मुझे उन्वान बताया था कि माशाल्लाह दस्तार बंदी का जलसा है तो यहाँ अज़मत कुरान पर बात आए, फजीलत कुरान पर बात आए, अहमियत कुरान पर बात आए और बाकायदा तौर पर बुजुर्गी कुरान पर बात आए, नुज़ूल कुरान पर बात आए, तारीख कुरान पर बात आए, फ़ज़ाइल कुरान, सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा मौजू बदलेगा नहीं, फजाइल कुरान पर बात आए, मसाइल कुरान पर बात आए, फसाहत कुरान पर बात आए, बलागत कुरान पर बात आए। चूंकि नौजवानों को सारी बातों का इल्म है, कारोबार चलाना आ गया, बिजनेस करना आ गया, दुकान खोलना आ गया, दुकान चलाना आ गया, शादी करनी आ गई, ददियाल वालों से रिश्ता निभाया जाता है, ससुराल वालों से रिश्ता निभाया जाता है और बाकायदा तौर पर ननियाल वालों से रिश्ता निभाया जाता है, दोस्ती यारी सारी बातों का इल्म हो गया, मगर उसको ये नहीं मालूम कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतहर पर कुरान मुकद्दस की पहली आयत कब नाज़िल हुई। एक मुसलमान को नहीं मालूम कि जिस मेराज शरीफ में रब्बुल जलाल ने महबूब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 वक्त की नमाजों का तोहफा अता फरमाया वो मेराज शरीफ कौन से महीने में हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन नबियों से मुलाकातें फरमाई, महीना कौन सा था, अंग्रेजी महीना कौन सा था, दिन कौन सा था, अंग्रेजी तारीख क्या थी। अपनी पैदाइश की तारीख हमें याद है 13 मार्च, हमें अपनी शादी की तारीख याद है 28 फरवरी 2003 हमें मालूम है। हम वालिद कब बने 2004 में, हम बेटी के वालिद कब बने 2004 में, दूसरी बेटी के वालिद कब बने 2007 में, दो बेटियां हैं हमारी इसलिए मैंने हवाला पेश कर दिया। हमें सारी बातों का इल्म है, हमें यह नहीं मालूम कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा की तरफ रुख करके पहली नमाज कब पढ़ी। हम नहीं जानते कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा अल्लाह के आसमान के नीचे नमाज जुमा की इमामत, पहली मर्तबा जुमे की नमाज की शुरुआत कहां से की। हमारी बिल्डिंग बहुत ऊंची हो गई, हमारे पास कारें बहुत हो गई, हमारा बिजनेस बहुत आगे निकल गया। मैं अर्ज कर दूं आपसे, दीन के नाम पर सिफर, तालीम के नाम पर सिफर, लियाकत के मामले में कुछ भी नहीं, बसीरत के मामले में कुछ भी नहीं, काबिलियत के मामले, अगर अमेरिका का कोई स्कॉलर, बर्तानिया का कोई प्रोफेसर, ऑस्ट्रेलिया का कोई मास्टर, जर्मनी का कोई टीचर बोल उठे और कहे यू आर लुकिंग अ मुस्लिम एट पास, यू हैव गुड बियर्ड, बहुत अच्छी दाढ़ी आपकी, यू हैड गुड बियरिंग द कैप, बहुत अच्छी आप टोपी लगाए,
time hai. You are looking a Muslim, you are a follower of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arey aapko nabi ke sachche diwane lagte hain. Batao batao. Pehli martaba Sidratul Muntaha se Jibril Amin aayat-e Quraniya ko pehli martaba lekar kab chale aur bargah-e Mustafa sallallahu alaihi wasallam mein kab pahunche? Kya jawab de? वह आपसे नमाज की सुन्नतें नहीं पूछेगा। नमाज में 51 सुन्नतें, वुजू में 18 सुन्नतें, जुमे के खुतबे में बाकायदा 16 सुन्नतें, गुस्ल में 14 सुन्नतें, ये सब सही सही है हवाले। दुला की मजीमे में यही बताइएगा, नमाज के 18, नमाज के अंदर 51 सुन्नतें, वुजू में 18 सुन्नतें। मस्जिद का इमाम जुमे वाले दिन जब मिंबर पे कदम रखता है खुतबा देने के लिए, तो कदम रखने से लेकर खुतबा देकर जैसे ही उतरा 16 सुन्नतें रसूल से गुजर जाता है सुभान अल्लाह का। महज कर दूं आपसे, वह आपसे ये नहीं पूछेगा, वो आपको तारीख में नापेगा, वो हिस्ट्री में आपको आपकी जांच करेगा। इतिहास में क्या आप जानते हैं, इतिहास के बारे में क्या जानते हैं, इतिहास के बारे में आप क्या जानते हैं, वो ये कहेगा बताओ बताओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्बा आदम और इस्लाम के दरमियान कितना फर्क है। देखो सोशल मीडिया पे कैसी कैसी बातें आती हैं, सवाल कहाँ का जवाब कहाँ का, जिसका जिस मैदान से ताल्लुक नहीं उस मैदान की बात उससे पूछी जाती है। तालीम के नाम पर आज हमारे अंदर जो बेदारी पाई जानी चाहिए वो तालीम के अंदर बेदारी नहीं, दीनी बेदारी तो है ही नहीं। एक शख्स पूछ बैठे अगर कलमा सुनाइए, क्या सुनाएंगे? वो सामने वाला तैयारी करके आएगा, वो इल्मे मंतिक पढ़ के आएगा, इल्मे सर्फ, इल्मे नहव, इल्मे बलागत, इल्मे निजामत, इल्मे फसाहत, इल्मुल लुगत पढ़ के आएगा। वो कहेगा कलमा सुनाइए, आप कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो कहेगा गलत, वो सही कह रहा है। वो कहेगा फिर सुनाइए, आप तो नमाजी हैं, पंच वक्ता नमाजी हैं, तिलावत आप करते हैं, रोजा आपसे छूटता नहीं, और आप बाकायदा उमरा हर साल करने जाते हैं, कलमा सुनाइए, आप कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने इल्मे मंतिक पढ़ी, वो सीधे मंतिक की दलील की बुनियाद पर रोक देगा, नहीं आप कलमा नहीं सुना रहे, आप तो कलाम सुना रहे हैं, हमने आपसे कलाम नहीं पूछा, कलमा बताइए, कलमा बताइए। कलमा एक लफ्ज का होता है, अलकलिमु वाहिदुन, कलमा एक लफ्ज का होता है, और आप जो सुना रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह में, ला इलाहा इल्लल्लाह चार कलमे हो गए, ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में तीन कलमे हो गए, और बाकायदा 4-3-7 कलिमात वाला पूरा कलाम सुना रहे हैं, आप कह रहे हैं कलमा सुना रहे हैं, जवाब क्या देंगे, क्या जवाब देंगे? एक शख्स अगर पूछ बैठे कलमा बताइए, आप क्या जवाब देंगे? एक शख्स ये कह दे शेखुल हदीस किसे कहते हैं, हम क्या जानते हैं शेखुल हदीस के माने क्या है, कितने लोग जानते हैं? हम बार बार नाम लेते हैं शेखुल हदीस हजरत मौलाना सईद रहमान आजमी दामद बरकातुम मुहतमिम दारुलूम नदवतुल उलमा शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाही शेखुल हदीस हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रफत कासमी साहब दारुलूम देवबंद के सदर मुफ्ती, हम शेखुल हदीस हजरत जनाब मौलाना सैयद हुसैन मदमदी रहमतुल्लाही अलैह, शेखुल हदीस कैसे कहते किसे? आप कहेंगे जी बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिर्मिजी शरीफ, इब्ने माजा शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, निसाई शरीफ, इनकी इन हदीसों को पढ़ाने वाले को तो कहिए ये हदीसें तो सारे आलिम पढ़ते हैं, ये जितने आलिम बैठे जिनको आलिमाना सनद दी गई ये सब इन हदीसों को पढ़ के आए, क्या हर एक को शेखुल हदीस कहेंगे? कितने लोग कहेंगे शेखुल हदीस के बारे में, क्या डेफिनेशन क्या है इसके, माने क्या है, क्या बताएंगे? एक लफ्ज में जवाब है कलमा किसे बोलते हैं, इस्तिलाहे शरा में लोगवी एतबार से मैं अर्ज कर दूं आपसे, आप सही फरमा रहे हैं कि ये कलाम है, लेकिन इस्तिलाहे शरा में शरीयत की जुबान में कलिमा यही है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कहिए सुभान अल्लाह, बाकायदा मैं अर्ज कर दूं आपसे शेखुल हदीस का माना होता है जिसने बुखारी शरीफ और तिर्मिजी शरीफ बाकायदा एक साथ जो दर्स दे, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि की बुखारी शरीफ और इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैहि की तिर्मिजी शरीफ जो एक साथ पढ़ाए उसको बोलते हैं शेखुल हदीस बाकायदा। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मैंने जो सवालात कायम किए कि अमेरिका का स्कॉलर, ऑस्ट्रेलिया का प्रोफेसर, जर्मनी का कोई मास्टर आपसे सवाल कर बैठे कि बताओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज शरीफ में कब तशरीफ ले गए, ये मेराज का ही महीना है, ये रजबुल मुरज्जब का महीना है, रहमतों से भरा महीना रजब का होता है, बरकतों से भरा महीना रजब का होता है, इसके बाद शाहबादुल मुअज्जम का महीना है, शाहबादुल मुअज्जम में कौन सा वाकया पेश आया, हम नौजवानों को मई नहीं मालूम किस बुनियाद पर शाहबादुल मुअज्जम को याद करते हैं बाकायदा। मैं अर्ज कर दूं आपसे कि शाहबादुल मुअज्जम में अल्लाह ने खाने काबा को किबला बनाया था, सब लोग मिलके कहो सुभान अल्लाह, जिस खाने काबा की तरफ रुख करके दुनिया के 2 अरब 20 करोड़ मुसलमान एक दिन में 48 रकात पढ़ते हैं, कितने हाउ मेनी पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड एट प्रेजेंट टाइम, एट करंटली देयर आर 2 बिलियन मुस्लिम्स इन द वर्ल्ड एट प्रेजेंट एट करंटली 2 अरब। मैं कब से कह रहा हूं आप लोगों ने मालूम कितने बयानों में सुना, मैं कब से 2 अरब 2 अरब कह रहा हूं,
अब जाके गूगल ने इसको बाकायदा सर्टिफाइड किया, अब जाके एक्सेप्ट किया, अब जाके तस्लीम किया, कबूल किया। अगर गूगल ही की मानते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो गूगल ने भी बाकायदा करार कर लिया। दुनिया में ईमान वालों की तादाद 2 अरब से ज्यादा हो गई पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया में इंसान, हमारी पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड, दुनिया की पॉपुलेशन कितनी है? 8 अरब 20 करोड़ से ज्यादा है, उसमें 2 अरब बाकायदा साहिबान ईमान है। मैं अर्ज कर दूं आपसे 2 अरब मुसलमानों में से जो मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, खाने काबा की तरफ रुख करके बाकायदा तौर पर नमाज अदा करते हैं, इस खाने काबा को क़िबला कब बनाया गया? मैं अर्ज कर दूं आपसे, शाबादुल मुअज्जम 15 शाबादुल मुअज्जम सन 2 हिजरी, अंग्रेजी तारीख में आपसे वो बाकायदा हिसाब करेगा। अंग्रेजी तारीख याद कीजिए, अंग्रेजी तारीख 11 जनवरी कहिए, सुभान अल्लाह, 11 जनवरी मंगल के दिन सन 624 ईस्वी नमाज जोहर की 3री रकात में अल्लाह ने क़िबले का हुक्म दिया था। पहले बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे और पढ़ाते थे। 13 साल मक्के मुज़म्मा में, 16.5 महीने मदीना मुनव्वरा में। मुज़ाकिरा इसी करेंगे, डिबेट इसी करेंगे, इसी तरह से हम बाकायदा जवाब देंगे। हमें अक़साम का इल्म नहीं है, हमें लुगात का इल्म नहीं है, शान नुज़ूल का इल्म, कुरान मजीद कितने साल तक नाज़िल होता रहा, जिब्रील अमीन ने कितनी मतलब हाजिरी दी बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका इंतकाल हुआ 1933 में, और शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, बादशाह शाहजहां के जमाने के जय्यद आलिम दीन। मैं अर्ज कर दूं आपसे, उन्होंने तहरीर फरमाया है बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, जिब्रील अमीन कितनी मरतबा तशरीफ लाए। जब तक सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा मैं तहजीद नहीं बताऊंगा। मैं हजरत आदम अलैहि सलाम की खिदमत में जिब्रील अमीन बाकायदा, मैं अर्ज कर दूं आपसे, 12 मरतबा तशरीफ लाए। हजरत ईसा अलैहि सलाम की खिदमत में जिब्रील अमीन 10 मरतबा तशरीफ लाए। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की खिदमत में, नहीं जब तक ये सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे मौजू बदलेगा नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की खिदमत में जिब्रील अमीन 42 मरतबा तशरीफ लाए। हजरत मूसा अलैहि सलाम की खिदमत पाक में, हजरत मूसा अलैहि सलाम की खिदमत पाक में जिब्रील अमीन 104 मरतबा तशरीफ लाए। मगर मदीने वाले आका की खिदमत पाक में कितनी मरतबा तशरीफ लाए? 1000 मरतबा जिब्रील अमीन तशरीफ नहीं लाए, सुभान अल्लाह कहिए। 2000 बार तशरीफ नहीं लाए जिब्रील अमीन बारगाह मुस्तफा में, 5000 बार तशरीफ नहीं लाए, 10000 बार तशरीफ नहीं लाए। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक चल रही है, बादशाह शाहजहां के जमाने के जय्यद आलिम शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक चल रही है, 15000 मरतबा तशरीफ नहीं लाए जिब्रील अमीन, 20000 मरतबा तशरीफ नहीं लाए। सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन जिनका मकाम है सातवें आसमान पर सिदरतुल मुंतहा पर, और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज्जमा में 13 साल रहे, मदीने मुनव्वरा में 10 साल रहे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में जिब्रील अमीन 24000 बार। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। सुफियान हैदर में अभी निजामत अंजाम दे रहे थे, मैं उसका दूं आपसे। अच्छा मदरसे का जलसा है क्या? इल्मुल आदाद की एक बरकत है, इल्मुल आदाद हमारे उलमाए कराम एक एक चीज पे बरकत की एक एक चीज पे निगाह रखते हैं। जैसे लफ्ज अल्लाह, अल्लाह पाक नाम लिखिए, अल्लाह हरूफ कितने? 4। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पाक लिखिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरूफ 4। कुरान लिखिए, हरूफ 4। हदीस लिखिए, हरूफ नहीं, जब तक सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे हम मौजू नहीं बदलेंगे। कुरान में हरूफ 4, हदीस लिखिए, हदीस में हरूफ 4, मस्जिद में हरूफ 4, मस्जिद में हरूफ 4, मैं अर्ज कर दूं आपसे, मस्जिद में हरूफ 4, मकतब में हरूफ 4, मकतब में हरूफ, मकतब में हरूफ 4, मजार में हरूफ 4, मजार में हरूफ 4, वकार में हरूफ 4, वकार में हरूफ 4, रसूल में हरूफ 4, रसूल में हरूफ 4, रसूल रहीम में हरूफ 4, करीम में हरूफ 4, नातिक में हरूफ 4, खालिक में हरूफ 4, नातिक में हरूफ 4, खालिक में हरूफ 4, नमाज में हरूफ 4, नमाज लिखिए हरूफ 4 ही है, नमाज में हरूफ 4, रुकू में हरूफ 4, सजदे में हरूफ 4, रुकू में हरूफ 4, सजदे में हरूफ 4, बयान में हरूफ, नहीं जब तक सुभान हुआ नहीं, मैं 4 की बरकतें बयान करता जाऊंगा, जो 4 हरूफ मौलाए कायनात के नामे नामी में, महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पाक में, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। तो मस्जिद में हरूफ 4, मकतब में हरूफ 4, मजार में हरूफ 4, रसूल में हरूफ 4, नमाज में हरूफ 4, रुकू में हरूफ 4, सजदे में हरूफ 4, सजदे में हरूफ 4, कयाम में हरूफ 4, कयाम में हरूफ 4, सलाम में हरूफ 4, कयाम में हरूफ 4, सलाम में हरूफ 4, और बाकायदा आ जाइए आप शादी की तरफ आ जाइए, निकाह में हरूफ 4, शादी में हरूफ 4, शौहर में हरूफ 4, बीवी में हरूफ 4, शौहर में हरूफ 4, बीवी में हरूफ 4, बेटे में हरूफ 4, बेटी में हरूफ 4, बेटे में हरूफ 4, बेटी में हरूफ 4, नाना में हरूफ 4, नानी में हरूफ 4, नाना में हरूफ 4, नानी में
में हरूफ चार, लौकी में हरूफ चार, सब्जी में हरूफ चार, लौकी में हरूफ चार, अंगूर में हरूफ चार, अनार में हरूफ चार, अंगूर में हरूफ चार, अनार में हरूफ चार, चार का सारा माजरा खत्म है चार यार में। माशाल्लाह, सुभानअल्लाह, सुभानअल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर। बस 15 मिनट में आपसे इजाजत लूंगा। मौलाना कफील अशरफ, मौलाना कफील अशरफ। हुजरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु देखे। इस वक्त 150 अल्फाज फी मिनट की रफ्तार से बयान होगा, वक्त बहुत कम है। वी हैव नो टाइम, टाइम बहुत ज्यादा हो चुका है। मैं अर्ज करता हूँ, अभी पेश करता हूँ, बस बहुत मुख्तसर सी बात, लोगों के सवालों के जवाब नेक्स्ट टाइम। जो सवाल हज़रत अबू बकर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले खलीफा, दूसरे हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा, तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, उस्मान ज़िन्नूरैन रज़ी अल्लाह अन्हु, चौथे खलीफा हज़रत अली हैदर कर्रार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये चारों खलीफा, चारों इमाम, सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह, चार का सारा माजरा खत्म है चार यार में। फरिश्ते बेशुमार, बेइंतहा बेशुमार, वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु। अल्लाह ने कुरान शरीफ में फरमाया, तुम फरिश्तों की तादाद को गिन नहीं सकते, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता फरिश्तों की तादाद कितनी है, लेकिन मुकर्रब फरिश्ते चार, सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन अलैहि सलाम, हजरत इसराफील अलैहि सलाम, हजरत मीकाईल अलैहि सलाम, हजरत इजराइल अलैहि सलाम। कुरान मजीद अर्शे मुअल्ला से आखिरी किताब, 104 किताब कुरान मजीद अर्शे मुअल्ला से नाजिल होने वाली आखिरी किताब, 104 किताब, सारी किताबें आसमान से 103 किताबें नाजिल हुई, लेकिन जिन किताबों को बाकायदा अल्लाह ने बाकी रखा था वो चार थी, मूसा अलैहिस्सलाम की किताब तौरात, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की किताब ज़बूर शरीफ, हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की इंजील शरीफ, और कुरान मजीद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलबे अतहर पर नाजिल हुई। लेकिन हाफिज एक बनाया, कुरान मजीद का हाफिज खाली पूरी दुनिया में, हाफिज खाली कुरान का मिलेगा, ये शरफ एजाज अल्लाह ने अपनी मुकद्दस किताब किताब को अता फरमाया, जिस किताब को खाली नबी याद रख सकता था, जिस किताब को जिब्रील ला सकते थे, जिस किताब के नुज़ूल पर लो अंजल्ला हादल कुरान अला जबलिन लरायता, ऐ नबी अगर इस कुरान को हमने पहाड़ पर नाज़िल कर दिया होता तो कुरान की जलालत से, कुरान के जलाल से, जलालत के शान से, अल्लाह के कलाम की जलालत से हाशियम मुतसद्दिया, ये पहाड़ रेजा रेजा हो जाता अगर इन मासूम मासूम बच्चों के सीने में पूरा कुरान है, ये बच्चे माशाल्लाह महफूज बैठे हुए हैं। ये शरफ एजाज मदीने वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके उतु फैल में आता हुआ मैं अर्ज कर रहा हूँ। तो खालिक कौन है? अल्लाह। मालिक कौन है? अल्लाह। खालिक का अल्लाह की तौहीद पे बात आ गई तो सुभान अल्लाह कह दीजिए। खालिक कौन है? अल्लाह। मालिक कौन है? अल्लाह। ये मोबाइल के ऊपर सोशल मीडिया पे मत जाए कीजिए, भैया ये 1998 में आया है, कुरान कब आया? 1973 में मोबाइल आया मार्टिन कूपर ने, 1973 3 अप्रैल 1973 में मोबाइल बनाया, 1998 में बाकायदा गूगल आया, 2005 में यूट्यूब आया, फेसबुक 2004 में आया, फेसबुक 2004 में आया, और बाकायदा ट्विटर 2006 में आया, व्हाट्सअप 2009 में आया, टेलीफोन 1876 में आया, हवाई जहाज 1903 में आया, स्कूटर 1920 में आई, डीजल 1890 में आया, कुरान कब आया? कुरान 1458 साल पहले आया। इल्म किसके पास ज्यादा होना चाहिए? कुरान वालों के पास। इल्म किसके पास ज्यादा होना चाहिए? कुरान वालों के पास। कुरान वालों के पास। किताब आपको कब दी अल्लाह ने? 1500 साल पहले। अंग्रेजी किताब कब आई दुनिया में? 550 साल पहले। Who was the first writer in the world? दुनिया में पहली किताब शाया करने वाला कौन? विलियम कैक्सटन। विलियम कैक्सटन। ये हमने 1990 में पढ़ा था भैया, ये मोबाइल के अब्बा बड़े अब्बा पैदा भी नहीं हुए थे। YouTube बनाने वाले तीन दोस्त, अल्लाह के दिए दिमाग का इस्तेमाल किया, तीन दोस्तों ने YouTube बना दिया, चार ढार ले अमेरिका के स्टीव चेन, ताइवान के जावेद करीम जर्मनी के, तीन दोस्तों ने अल्लाह के दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया, 14 फरवरी 2005 को YouTube लॉन्च कर दिया। पहली बता YouTube आया 14 फरवरी 2005 को, उस पहले YouTube वीडियो का नाम है मी एट द जू। अमेरिका के अजायब घर में जावेद करीम गए थे, अगर कोई पूछे YouTube पे सबसे पहले किसकी तस्वीर आई तो नाम लीजिएगा जावेद करीम का, जर्मनी के, कि मैं इस वक्त जू के अंदर हूँ। मैं अर्ज कर दूँ आपसे, इस वक्त जू के अंदर, ये 19 सेकंड का पहला वीडियो आया था। आज YouTube के ऊपर बाकायदा मैं अर्ज कर दूँ आपसे, 80 करोड़ से ज्यादा वीडियोज हैं, 2 करोड़ से ज्यादा चैनल्स हैं, पैसा कमा रहे हैं। दिमाग का इस्तेमाल किया? हम दिमाग का इस्तेमाल ही नहीं करते।
अब डेढ़ जीबी की बात करते हैं, डेढ़ जीबी सबको है, बच्ची को, बच्चे को, बूढ़े को, जवान को, इमाम को, खतीब को, नेता को, बाकायदा काइद को, सियासतदान को, हकीम को, डॉक्टर को, इंजीनियर को, मास्टर को, फिलोसफर को, टीचर को, क्रिकेटर को, सबको डेढ़ जीबी मालूम है। जीबी कितना? गीगाबाइट, एक गीगाबाइट, डेढ़ गीगाबाइट। जीबी, जीबी के बाद क्या आएगा? जीबी के बाद टीबी आएगा, टीबी, टेराबाइट। जीबी मैं एडवांस में बताई दे रहा हूँ, गीगाबाइट। जीबी के बाद टीबी आएगा, टीबी का मतलब टेराबाइट। टेराबाइट के बाद क्या आएगा? पीबी, पेटाबाइट। पीबी के बाद, पेटाबाइट के बाद क्या आएगा? जेडबी, जेटाबाइट। जेटाबाइट के बाद क्या आएगा? वाईबी, योटाबाइट। कितनी मैंने बता दी। मैं आज कल अल्लाह ने आपके दिमाग को जो एक किलो 362 ग्राम का दिमाग है, एक किलो 362 ग्राम का जो दिमाग है, इसमें 10 लाख अल्लाह ने सुराख रखे हैं। इसमें पावर ऑफ जीबी कितना है? अल्लाह ने पावर ऑफ माइंड, पावर ऑफ ब्रेन, कुव्वते दिमागी, कुव्वते अंदाज कितनी रखी है? आप सुन के सुभान अल्लाह कह दीजिएगा। अल्लाह ने इंसान के दिमाग को 25 लाख जीबी का पावर रखा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। 25 लाख जीबी का पावर रखने वाला मुसलमान अल्लाह का कुरान याद नहीं कर पा रहा है। 25 लाख जीबी दिमाग में रखने वाला एक मुसलमान दुआए कुनूत याद नहीं कर पा रहा है मौलाना यासीन साहब। 25 लाख जीबी का पावर रखने वाला एक मुसलमान, मैं अर्ज कर दूं आपसे, सूरह मुज़म्मिल शरीफ याद नहीं कर पा रहा है। इन बच्चों ने अल्लाह के कुरान की 114 सूरतें याद की, इन बच्चों ने कुरान मजीद के 558 रुकूआत याद किए, इन बच्चों ने कुरान मजीद की 6666 आयतें करीमाना याद की, इन बच्चों ने, मैं आज कहूं, 86,700 अल्फाज याद किए, इन बच्चों ने कुरान मजीद के 85 मकाम पर या आलमून, कितने मकाम पर याद रखे? 85 मकाम पर या आलमून याद किया। इन बच्चों ने या अय्युहल्लज़ीन आमनू, कितने मकाम पर? 88 मकाम पर। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, 88 मकाम पर। इन बच्चों ने 88 मकाम पर या अय्युहल्लज़ीन आमनू याद किया। इन बच्चों ने अब्बा आदम अलैहि सलाम का नाम 25 मकाम पर याद किया। इन बच्चों ने हजरत मूसा अलैहि सलाम का नाम 136 मकाम पर याद किया। इन बच्चों ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें गलामी मोहम्मद कुरान शरीफ में 4 मकाम पर याद किया। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। तब जाके इनको हाफिज कुरान होने का शरफ और एजाज हासिल हुआ है। मैं अर्ज करता हूं, पावर ऑफ जीबी कितना है? 2.5 लाख नहीं, 25 लाख। किताब किसके बाद पहले आई? एक बात मशहूर किया, तालीम नहीं। ये काहे के लिए भैया पहाड़ा? तालीम नहीं, तालीम तो इस कदर है कि उस जमाने, जिस जमाने में लोग कलम का इस्तेमाल नहीं करते थे, पेन, जिस जमाने में लोग पेन का इस्तेमाल नहीं जानते थे, कलम का इस्तेमाल, मैं कलम की बात कर रहा हूँ, ये पेन है, ये वाटरमैन का बनाया पेन है। 150 साल पहले वाटरमैन ने पेन बनाया था। मैं कलम की बात कर रहा हूँ, अल्लाह ने कुरान मजीद में कलम की कसम खाई है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नून वल क़लमि वमा यस्तुरून, कसम है कलम की। जिस दौर में लोग कलम का इस्तेमाल नहीं जानते थे, उस दौर में अल्लाह ने कुरान मजीद में कलम की कसम खाकर कुरान के मानने वालों को कलम का तोहफा अता फरमा दिया। माशाल्लाह, कलम वाला बना दिया। मौलाना आशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी पैदाइश 1863 में और जिनका इंतकाल 1943 में हुआ, कलम के जरिए से बहिश्ती ज़ेवर लिखी। मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल आमाल 1928 में लिखना शुरू की है, तो कलम के जरिए से मुफ्ती महमूद हसन गंगोही इसी शहर कानपुर में बाकायदा तौर पर फतवा लिखते थे। मसलक हनफिया के मुताबिक निज़ाम नामी अखबार निकलता था, पयाम नामी अखबार कानपुर से निकलता था, ज़माना नामी अखबार कानपुर से निकलता था। 1903 में अल्लामा इकबाल का कलाम सारे जहाँ से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा। अभी मैंने बंगाल में इस बात का तस्करा किया, झारखंड में तस्करा किया, बाकायदा मैं आज कह दूं, मैंने बिहार में इस बात का तस्करा किया। सबसे पहली मरतबा सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुल हैं इसकी ये गुलशिता हमारा। हमारे उत्तर प्रदेश में शहर लखनऊ के बगल में पड़ोसी शहर शहर कानपुर में 1903 में पहली मरतबा ये कलाम कानपुर के अंदर बाकायदा ज़माना नामी अखबार में शाया हुआ था। माशाल्लाह, पंडित दयानारायण निगम मालिक थे उसके। आज ईमान वाला उर्दू में अपना नाम लिखना नहीं जानता। पंडित दयानारायण निगम उर्दू में अखबार निकालते थे, नाम था जमाना। मैं उसका दुआ आपसे आज वाकिफ नहीं, क्योंकि किताब वाले आप थे, किताब छोड़ दिया। ज़ालिकल किताब ला रैब फी, अल्लाह ने किताब आपको उस जमाने में दी जब लोग किताब से वाकिफ नहीं। कुरान मजीद में लफ्ज़ किताब कितने मकाम पर? हाउ मेनी टाइम्स कितनी मतलब कुरान मजीद में लफ्ज़ किताब आया? 228 मकाम पर। और किताबी हमने छोड़ दी, हमने किताब छोड़ दी। विलियम कैक्सटन ने पहली अंग्रेजी किताब शाया की। कब? 1473 में, 550 साल पहले। अमेरिका की लाइब्रेरी, दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन में है, वाशिंगटन डीसी में दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है।
आज अखबार लाइब्रेरी कलकत्ता की अखबार लाइब्रेरी में कोई जाता नहीं, नदतुल अमा लखनऊ की शिबली लाइब्रेरी को कोई झांकता नहीं, पटना की खुदाबख्श लाइब्रेरी की खबर नहीं, रजा लाइब्रेरी का रामपुर की रजा लाइब्रेरी कोई जानता भी नहीं, कलकत्ता की नेशनल लाइब्रेरी कोई जानता नहीं। ये कफील अशरफ आपके सामने अमेरिका की लाइब्रेरी के हवाले इसलिए दे रहा कि हमारे ये जितने बच्चे हैं ये किताब वाले बन जाएं, कलम वाले बन जाएं, तहरीर वाले बन जाएं, तकरीर वाले बन जाएं। किताब वाले आप हैं, शबाब वाले आप हैं, किताब वाले आप हैं, शबाब वाले आप हैं, मामूली सवाल का जवाब ना देने वाले जवाब देने वाले आप हैं, और शामी कबाब वाले भी आप। मैं उसका दूं आप कबाब वाली भी आप, ये घुटवा कबाब, ये नरगिसी कबाब, ये काकोरी कबाब, और बाकायदा ये वहाँ के टुंडे के कबाब, लखनऊ में 1905 के टुंडे के कबाब, और ये पतीली के कबाब, और ये बाकायदा लौकी कबाब, ये खीरे के कबाब, और ये केले के कबाब तमाम। मैं अर्ज कर दूं आपसे कबाबी कबाब, आइए जनाब खाइए कबाब, बढ़ाइए शबाब। मैं एक साहब ने पूछा था निजामत के दौरान, एक शेर पढ़ा कि जो जर्रा जिस जगह है वहीं आफ्ताब है, लखनऊ के एक हाफिज साहब ने पूछा था कि हजरत ये शेर किसका है, मैंने अर्ज किया ये एक मिसरा है, पहले शेर ढूंढिए पूरा शेर ढूंढिए, फिर इंशाल्लाह नाम आपके सामने आ जाएगा। तो शेर अब शेर भी ढूंढा जाए, एक काम है शेर का ढूंढना, बहुत सारे शेर मशहूर हैं। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामा है 100 बरस का पल की खबर नहीं। शेर मशहूर है किसका, हैरत इलाहाबादी का, हैरत इलाहाबादी। आज का जमाना है उनका, बहुत कदीम जमाना है, बहुत मशहूर। कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, कोई आदमी कहेगा साहिल लुधियानवी कहे लैला मजनू 1976 में आई थी उसमें लिखे, अरे भैया मौलवी ज्यादा निगाह होगी फिल्मी दुनिया पर जी, ये शोभा है, दीनी शोभा है। मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा मौलाना नजरुल हफीज नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने शोभे में जितना काम किया किसी ने नहीं किया। पढ़िए उनकी मगरबी मीडिया इस नाचिस के पास है, हमने पढ़ी है। मिस्र में आज भी फिल्में सबसे पहले मुफ्तियों के सामने पेश की जाती है, मुफ्ती फैसला करता है पिक्चर रिलीज होगी कि नहीं होगी। हमारा एक आलिम दीन जरा सी पिक्चर हॉल की तरफ गुजर जाए, देखिए कैसा उसको बदनाम करते हैं, ये नरो माइंड, ये तंग नजरी, समझिए मामले को। मैं अर्ज कर दूं आपसे, कोई पत्थर से न मारे मेरे दीवाने को, साहिल लुधियानवी का नाम आपने स्क्रीन पे देख लिया इसलिए उसका नाम ले लिया, ये तो मिसरा है साहिर का कि हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने को, ये साहिर है। साहिर का असली नाम अब्दुल हई, साहिर का असली नाम अब्दुल हई। मैं अर्ज कर दूं मजरू सुल्तानपुरी का असली नाम असरारुल हसन खान, असरारुल हसन खान लखनऊ से उन्होंने हिकमत पास की थी, 1919 की पैदाइश है। मैं अर्ज कर दूं आपसे असरारुल हसन खान, मैं अर्ज कर दूं आपसे फानी बदायूनी का असली नाम शौकत अली फानी बदायूनी। तो मैं अर्ज कर दूं आपसे, जो लोग ये कहते हैं कि हाँ कोई पत्थर से न मारे मेरे दीवाने को, ये शेर नहीं है, हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने को, ये तो साहिर है, ये साहिर का मिसरा है, मगर ये कि कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, ये शेर है तुराब का कोरवी का। शहर में अपने पूरा शेर समाप्त फरमा लीजिए, अब्दुल हई साहिर की पैदाइश भी नहीं हुई, उनकी पैदाइश कभी 1922 में, मोहम्मद रफी से 2 साल बड़े थे, 1922 में पैदाइश हुई उनकी बाकायदा साहिर लुधियानवी की। आलिम का मतलब जानने वाला, आप किसी मैदान में आपसे सवाल कर लिया जाएगा। मुफ्ती का मतलब मुफ्ती महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाह ने लिखा, मुफ्ती के लिए जरूरी है कि अपने जमाने के उलूम पर गहरी निगाह हो, जितनी बुराइयां हैं जितनी खराबियां उनसे वाकिफ हो, समाज में जितनी अच्छाइयां हैं जितनी खूबियां उनसे वाकिफ हो, तभी तो फतवा दे पाएगा, तभी तो दे पाएगा। मैं अर्ज कर दूं आपसे, शहर में अपने लैला ने ये मुनादी कर दी, शहर में अपने लैला ने ये मुनादी कर दी, कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, ये शेर है शेख तुराब अली काकोरवी का, लखनऊ के बगल में काकोरवी का शेर। हर शाख पे उल्लू बैठा है अंजाम गुलिस्ता क्या होगा, मशहूर है ना जी, कितना मशहूर मशहूर है ना, हर शाख पे उल्लू बैठ, बर्बाद गुलिस्ता करने को एक ही उल्लू काफी था, बर्बाद गुलिस्ता करने को एक ही उल्लू काफी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है अंजाम गुलिस्ता क्या होगा, किसका शेर। मैं बहराइच के करीब गया तो मैंने अर्ज किया शौक बहराइची का ये शेर है, सुभानअल्लाह, रियासत हुसैन रिजवी शौक बहराइची, ये उनका शेर। जिंदगी जिंदा दिली का नाम है मुर्दा दिल क्या खाक किया करते हैं, ये शेर नासिख लखनवी का है। एक बड़ा मशहूर शेर आपको याद है, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है, ये शेर किसका है, मस्त कलकत्तवी का, मस्त कलकत्तवी। मैं अर्ज कर दूं आपसे, तो अलमाए कराम शेर से लेकर हर चीज में जोग्राफिया पे गहरी निगाह रखते हैं। आलिमिया रहमतुल्लाह अलैह की निगाह, उनके उस्ताद मुकर्रम अल्लामा सैयद सलामा नदवी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह कितनी गहरी थी। आप आलिम दीन, आपसे सवाल हो सकता है कहीं पर,
कौन सा मुल्क किस मुल्क के बगल में, उस मुल्क के हालात क्या, उस मुल्क के अंदर मौसम कैसा, उस मुल्क में करेंसी कौन सी चलती है, उस मुल्क के अंदर बागात कितने, उस मुल्क के अंदर बाकायदा कशावर्जी काश्तकारी कैसी है, वहां की आबो हवा कैसी है, फजा कैसी है। अर्जुल कुरान लिखी अल्लामा सैयद सलामा नदवी रहमतुल्लाह ने, अरब के उलमा हैरान रह गए कि हिंदुस्तान का एक आलिम दीन कुरान मजीद के जोग्राफी पे इतनी गहरी मालूमात रखता है। मैं अर्ज कर दूं आप कहीं बैठे हो, आपसे पूछा जा सकता है। ये आज हमें यहाँ पर पहुँचाने में हमारे फरीद भाई का बहुत बड़ा किरदार है। ये अगर ना पहुँचते अपनी दूसरी इन्होंने गाड़ी लगाई बाकायदा लेने के लिए, बड़ा जाम था शहर लखनऊ से यहाँ जब पहुँचे हैं। अल्लाह ताला इनको जजाय खैर नसीब फरमाए। पता नहीं कहाँ थे किन हालात में, जैसी सुना क्योंकि हजरत आप फिक्र मंद ना होइए, जहाँ आप कहिए वहाँ मैं लेके पहुँचता हूँ कार इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जजाय खैर नसीब फरमाए। ये हमारे मोबाइल अक्सर सुना करते हैं, पूछे कैसे कैसे सवाल आते हैं। अच्छा जाइए बताइए मौलाना साहब, दुनिया में कौन सा ऐसा मुल्क है जिसकी कोई राजधानी नहीं। हमें तुम भैया अपने कानपुर के मुतालिक मालूम कर लो, कानपुर की लंबाई चौड़ाई कितनी है। 403 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके में फैला हुआ कानपुर, कानपुर शहर की लंबाई चौड़ाई कितनी, 403 स्क्वायर किलोमीटर। कानपुर जिले की लंबाई चौड़ाई 3029 स्क्वायर किलोमीटर। हिंदुस्तान में गांव कितने, हिंदुस्तान में गांव कितने हैं, 628221, 628221। कानपुर तहसील में गाँव कितने हैं, 228। कानपुर तहसील में गाँव कितने हैं, 228। लखनऊ के अंदर गाँव कितने, तकरीबन 911। आप अपने शहर की मालूमात रखिए, दुनिया की दूसरे मुल्क की मालूमात न रखिए। फील्ड दैट्स माई ड्यूटी, ये तो हमारी ड्यूटी है। आपका जो सवाल है फिर उसका जवाब मैंने दिया। अच्छा वो कौन सा मुल्क है जिसकी कोई राजधानी नहीं, मैंने कहा नौरू एक मुल्क है उसकी कोई राजधानी नहीं, दुनिया में वाहिद मुल्क है जिसकी कोई राजधानी नहीं, और एक मुल्क ऐसा जिसकी तीन राजधानियां हैं वो है साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका की तीन राजधानियां। फिर सवाल आया अच्छा बताइए वो कौन सा मुल्क है जहां पर कोई एक खेत नहीं, एक भी खेत नहीं, काश्तकारी होती नहीं, एक भी खेत नहीं। मैंने अर्ज किया सिंगापुर है वो मुल्क सिंगापुर है जहां पर बाकायदा कोई खेती बाड़ी नहीं। कहने लगे ये बताइए सबसे पहले अजान क्या इंडोनेशिया में होती है, मैंने कहा बिल्कुल गलत, एकदम गलत। बड़ा वीडियो चला, अजान सबसे पहले इंडोनेशिया में, फिर जापान में, और उसके बाद चीन में, फिर हिंदुस्तान में, उसके बाद इराक होते हुए सऊदी अरब, और 10.5 घंटे के बाद अमेरिका पहुंच गई। अरे मियां उससे पहले न्यूजीलैंड है, सबसे पहले न्यूजीलैंड में अल्लाह का कलिमा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर फजर की अजान के सिलसिले में बुलंद होता है। जोग्राफिया का जब तक इल्म नहीं होगा हम सही जवाब नहीं दे पाएंगे, इसलिए हर मैदान में आपकी मालूमात कामिल होनी चाहिए, मुकम्मल होनी चाहिए बाकायदा। मैं अर्ज कर दूं आपसे, अगर कोई पूछ बैठे कि बच्चा हाफिज है कुरान माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने अक़दस में कितने हाफिज कुरान सहाबाए कराम हुए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की 11 जन्नती बीवियों में से सबसे पहली हाफिजा कौन थी, नबी की बड़ी पहली बीवी अम्मा बीवी खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने कुरान शरीफ मुकम्मल ही नहीं हुआ था, सैयदा बीवी ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ियल्लाहु अन्हा, ये अल्लाह को प्यारी हो गई थी। मैं अर्ज कर दूं आपसे, ये अल्लाह को प्यारी हो गई थी, इनके सामने भी कुरान शरीफ मुकम्मल नहीं हुआ था, वो कौन सी बीवी जो सबसे पहली मरतबा हाफिजा हुई। आप अगर अम्मी आयशा कॉन्फ्रेंस देखेंगे यूट्यूब पे तो मेरा बयान सुनेंगे, उसमें तफसील से हमने ये बताया, सबसे पहले अल्लाह के आसमान के नीचे इस फर्श खाकी पर रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जन्नती बीवी सैयदा अम्मा बीवी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा हाफिजा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कुरान मजीद की सबसे पहली हाफिजा अम्मा बीवी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा, हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु 61 साल की उम्र में हाफिज कुरान हुए थे, कितने 61 साल की उम्र में हाफिज कुरान हुए। तो मैं अर्ज कर रहा अदद की बरकत, अदद की बरकत। अब जैसे बिस्मिल्लाह लिखिए, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम में हुरूफ कितने हैं, 19 हैं। और कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत देखिए इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, इसके अंदर बाकायदा आयतें कितनी, इसमें भी 19 हैं। जहन्नम के दरवाजे पर फरिश्ते कितने, अल्लाह ने कुरान में जवाब दिया अलैहा तिस्अतआशर, जहन्नम के दरवाजे पर 19 फरिश्ते हैं। अल्लाह ने कुरान मजीद अपना नाम रहमान बताया कितनी मरतबा। मैं अर्ज कर दूं आपसे 97 मरतबा 19 97। देखिए 3 से जा रहा है बाकायदा 3 का। तो मैंने गौर किया बाकायदा मदरसा इस्लाम में हुरूफ कितने, 5 कहिए सुभान अल्लाह। मैं मदरसा फैदुल कुरान की बाकायदा खिदमत की तरफ आ रहा हूँ, मुझे जल्दी इजाजत दे दीजिएगा। मदरसा इस्लाम लिखिए, इस्लाम में हुरूफ 5, मदरसा लिखिए, मदरसे में हुरूफ 5, मदरसे में तालीम दी जाती है, तालीम में हुरूफ 5, तालीम से अखलाक आता है, अखलाक में हुरूफ 5, शराफत में हुरूफ 5, सदाकत में हुरूफ 5, सदाकत में हुरूफ। अभी आप 4 की बरकतें सुन रहे थे, अब बाकायदा आप सुन लीजिए बाकायदा 5 की बरकत। मदरसे में हुरूफ 5, इस्लाम में हुरूफ 5, तालीम में हुरूफ 5, अखलाक में हुरूफ 5, अखलाक में हुरूफ 5, और जलसा दस्तार बन दिए तो दस्तार में हुरूफ 5, दस्तार में हुरूफ 5 है। मैं मुल्क हिंदुस्तान में अगर पूछे सबसे बड़ा कुरान कहाँ रखा है तो आप नाम लीजिएगा राजस्थान का जिला टोंक। मैं भी राजस्थान गया था खत बुखारी शरीफ के जलसे में, वहाँ मैंने ऐलान किया था कि मुल्क हिंदुस्तान में सबसे लंबा कुरान अगर कहीं पर है तो राजस्थान के जिला टोंक के अंदर, टोंक में अरबी फारसी इंस्टीट्यूट में कुरान मजीद रखा हुआ है सबसे लंबा कुरान शरीफ। सुभान अल्लाह कहिए तो बताऊं, सुभान अल्लाह कहिए तो लंबाई बताऊं,
सबसे लंबा कुरान शरीफ जो रखा है टोंग के अंदर, 10.5 फीट लंबा, कहिए सुभान अल्लाह, 10.5 फीट लंबा, 7.5 फीट चौड़ा, 10.5 फीट लंबा, 7.5 फीट चौड़ा कुरान शरीफ रखा हुआ है टोंग जिले के अंदर। मुल्क हिंदुस्तान में सबसे छोटा कुरान शरीफ साइज के एतबार से सबसे छोटा कुरान शरीफ कहां? मध्य प्रदेश के अंदर रीवा के अंदर। सुभान अल्लाह, कहिए फिर बताऊं लंबाई 5 सेंटीमीटर, सिर्फ 5 सेंटीमीटर लंबा और 1.5 सेंटीमीटर चौड़ा कुरान शरीफ रखा हुआ है। जरा देखिए, ये बरकत है कुरान मजीद की, ये मौजजा है मदीने वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। चावल के दाने पर आप अपना नाम नहीं लिख सकते हैं, चावल के दाने पर आप काफ लाम पेश कुल नहीं लिख सकते हैं, लेकिन बादशाह हुमायूं के जमाने में एक कातिब कुरान, कुरान मजीद की किताबत करने वाले, उनकी किताबत इतनी बारीक थी, उनकी लिपि, उनका स्टाइल ऑफ राइटिंग, लिखने का अंदाज इतना बारीक, इतना बारीक, चावल के दाने पर, सुभान अल्लाह कहिएगा, चावल के दाने पर मुल्ला अब्दुल समद शिराजी रहमतुल्लाह अलैह ने चावल के दाने पर पूरी कुल अल्लाह शरीफ लिख दी थी। 47 हुरूफ हैं कुल अल्लाह शरीफ। दुनिया में सबसे भारी कुरान मजीद, क्योंकि बच्चे बैठे हैं दस्तार फजीलत का जलसा, इसलिए कुरान मजीद ही से मुताल्लिक कुछ बातें मैंने चाहा बच्चों के सामने आ जाए, मुझे इजाजत दीजिए। और काजान शहर के अंदर, बाकायदा काजान बता रहा हूँ, काजान शहर के अंदर दुनिया में सबसे भारी कुरान, सबसे भारी कुरान काजान शहर में, रूस का शहर काजान है, वहाँ 800 किलोग्राम वजन का बाकायदा कुरान शरीफ रखा हुआ है। सुभान अल्लाह कहिए। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह का नसब पाक आप जानते हैं, बाकायदा सादात इकराम में से हैं हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह। मैं अर्ज कर दूं हजरत ख्वाजा गयासुद्दीन रहमतुल्लाह वालिद मोहतरम हैं, हजरत पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर मुहय्युद्दीन जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की याद में जलसा हो रहा है, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर मुहय्युद्दीन जिलानी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं अर्ज कर दूं आपसे, 471 हिजरी में आपकी पैदाइश मुबारक हुई है, किसके बेटे हैं, किसकी आल हैं, किसकी आल में हैं, किसकी औलाद अथार में से हैं? नवासे मुस्तफा सैयदना हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की 11वीं पुश्त में 11वें पोते हैं पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह। 4 बीवियों के शौहर पीराने पीर, 18 बेटियों के वालिद पीराने पीर, 27 बेटों के वालिद मुकर्रम पीराने पीर, 50 आदमियों का कुनबा, 50 अफराद का कुनबा। आज दो बच्चियां नहीं पलती, दो बच्चे पल नहीं पा रहे, परिवार घर कुनबे की फिक्र, दो बच्चे पढ़ नहीं पा रहे, उनका मुस्तकबिल बन नहीं पा रहा, भविष्य उनका उज्जवल हो नहीं पा रहा, उनका बाकायदा फ्यूचर ब्राइट हो नहीं पा रहा है, उनका मुस्तकबिल रोशन नहीं हो पा रहा, वो पीराने पीर हैं जिनके यहाँ बाकायदा तौर पर 50 अफराद थे कुनबे में, उसके बावजूद भी 40 साल मुस्तकिल ईशा के वजू से तहज्जुद की नमाज अदा फरमाए। पीराने पीर रहमत बुजुर्गान दीन रहमतुल्लाह अलैह से हम सब आप कलबी मोहब्बत फरमाते हैं, करामातुल औलिया हक़ुन, करामातुल औलिया हक़ुन, औलिया अल्लाह की करामात बरहक हैं। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, महबूबे सुभानी निजामुद्दीन औलिया देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बाकायदा पीरो मुर्शिद, उनके पीरो मुर्शिद हजरत महबूबे सुभानी निजामुद्दीन औलिया देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हजरत जनाब बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह, उनके पीरो मुर्शिद हजरत जनाब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, उनके पीरो मुर्शिद हजरत जनाब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर मुहय्युद्दीन जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, सैयदना इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, सब के सब बुजुर्ग, दादा मियां कानपुरी रहमतुल्लाह अलैह, शामीना शाह लखनवी रहमतुल्लाह अलैह, हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, देवा शरीफ बाकायदा हजरत जनाब सैयद मखदूम अशरफ की छौछवी रहमतुल्लाह अलैह। आपसे कौन है ऐसा हिंदुस्तान में या दुनिया में मुसलमान जो कुरान मजीद पर ईमान भी रखता हो और बुजुर्गान दीन रहमतुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन रहिमहुमुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन से मोहब्बत भी ना करता हो, ऐसा हो नहीं सकता है। रसूल पाक के दुलारे सहाबा हैं। अब जिक्र सहाबा चंद कलिमात बरकत के तौर पर, फिर मुझे इजाजत दे दीजिए, क्योंकि खालिक कौन है? अल्लाह है। मालिक कौन है? अल्लाह है। राजिक कौन है? अल्लाह है। ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा तैयब के पहले जुज में तौहीद की दावत दी गई। खालिक आपको अल्लाह को मानना पड़ेगा, मालिक आप अल्लाह को मानिए, खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, राजिक भी अल्लाह, राजिक भी अल्लाह, अल्लाह अल्लाह कह दीजिए, अल्लाह पाक के नाम आ रहे हैं इस इलाके में, इसकी बरकत इंशाअल्लाह ताला जाहिर होगी। खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, राजिक भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह, आखिर भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह, आखिर भी अल्लाह, बातिन भी अल्लाह, जाहिर भी अल्लाह, बातिन भी अल्लाह, जब तक ये नहीं कहेंगे बातिन भी अल्लाह, जाहिर भी अल्लाह, जब्बार भी अल्लाह, सत्तार भी अल्लाह, सहार भी अल्लाह, कहार भी अल्लाह, गफ्फार भी अल्लाह, कहार भी अल्लाह, गफ्फार भी अल्लाह, मुजीब भी अल्लाह, हसीब भी अल्लाह, रहीम भी अल्लाह, करीम भी अल्लाह, अलीम भी अल्लाह, हलीम भी अल्लाह, गफूर भी अल्लाह, शकूर भी अल्लाह, सबूर भी अल्लाह, नूर भी अल्लाह, मुतसव्विर भी अल्लाह, मुसव्विर भी अल्लाह, मुतकब्बिर भी अल्लाह, वाजिद भी अल्लाह, माजिद भी अल्लाह, वाजिद भी अल्लाह, माजिद भी अल्लाह, अहद भी अल्लाह, समद भी अल्लाह, अहद भी अल्लाह, समद भी अल्लाह, औला भी अल्लाह, मौला भी अल्लाह, औला भी अल्लाह,
अल्लाह, वली भी अल्लाह, आयतुल कुर्सी में अल्लाह पाक ने अपना नाम अली बताया कि नहीं बताया? अल्लाह पाक ने आयतुल कुर्सी में अपना अपना नाम पाक अली बताया कि नहीं बताया? वहु अल अलीउल अजीम, अल्लाह ही अली है, अल्लाह ही अजीम है। अली भी अल्लाह, वली भी अल्लाह, अली भी अल्लाह, वली भी अल्लाह, खालिक कायनात अल्लाह। जब कुछ नहीं था तो अल्लाह था, और जब कुछ नहीं होगा तो अल्लाह ही होगा। इसलिए पांच वक्त की नमाजों का सिलसिला शुरू कर दीजिए। नबी के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानसार सहाबाए कराम ने नमाजों की पाबंदी हर वक्त सफर में, हजर में, घर में, हर मकाम पर, दुकान में, मकान में, हर जगह बाकायदा नमाज अदा फरमाई। बुजुर्गान दीन रहिमहुल्लाह तआला अलीम अजमईन, मशाइखीन, मुहद्दिसीन, औलिया कामिलीन, उलमाए दीन, मुफ्तियान दीन, फिदाए मिल्लत मौलाना असद मदनी रहमतुल्लाह तआला अलैह, चलती ट्रेन पर तहज्जुद की नमाज की पाबंदी करते हैं। सुभान अल्लाह, चलती ट्रेन नफिल है। तहज्जुद की नमाज नवाफिल की कबील से, फर्ज ऐन का कोई फतवा नहीं देगा, उसको वाजिब कोई नहीं कहेगा, लेकिन फजाइल सबसे ज्यादा नफिल नमाजों में, सबसे ज्यादा फजीलत, सबसे ज्यादा बुजुर्गी अगर है तो तहज्जुद की नमाज की अदायगी में है। नींद की कुर्बानी देने के बाद तहज्जुद की नमाज पढ़ता है ना बंदा। और कोई आदमी जाग रहा है, आजकल तो हर रोज तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं, ये देखिए हर रोज मैं अर्ज कर दूँ। तो इसलिए जहाँ इतना सब कुछ किया, इतना वक्त इसको दिया है, मार्टिन कूपर के बनाए हुए मोबाइल को, वहाँ आप अल्लाह की बारगाह में दो रकात, चार रकात, आठ रकात, बारह रकात जितनी हो सका करें आप बाकायदा अदा किया कीजिए। मेरा शरीफ मार्च के महीने में हुई, शुरू में मैंने सवाल किया, एक सवाल और भी कायम किया था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कुरान शरीफ की पहली आयत किस तारीख में आई थी? तो इसके लिए 17 अगस्त 610 ईस्वी, 17 अगस्त 610 ईस्वी को कुरान मजीद की सबसे पहली आयत शरीफा नाजिल हुई है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जानिसार सहाबाए कराम, नबी के दुलारे सहाबा हैं, नबी के प्यारे सा, ये कुरान कैसे पहुंचा हम लोगों तक, हमें आपको कैसे मालूम है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम वहब, किसने बताया? किसने बताया? सहाबाए कराम ने, नबी ठीक। मैं अर्ज कर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नानी का नाम बर्रा और सहाबाए कराम से मोहब्बत, अल्लाह ताला हमें आपको नसीब फरमाए, पांच वक्त की नमाजों को वक्त पर अदा करने वाला बनाए, हर तरफ अल्लाह ताला अमन अमान सुकून चैन कायम फरमाए, मुल्क हिंदुस्तान की खिदमत करने वाला बनाए, समाज की सेवा करने वाला बनाए, इंसानियत का पैगाम आम करने वाला बनाए। आज तक इंतकाल फरमाने वाले तमाम मरहूमिन मरहूमात की बख्श मगफरत फरमाए। कल इंतकाल हुआ हमारे रफीक मुकर्रम हाफिज़ अबू ज़र मियाँ हैं, और उनकी उनकी भतीजी छोटे भाई अज़ीज़म अब्दुलरहमान मियाँ सल्लमहु, उनकी बेटी 12 दिन की थी, कल वो अल्लाह को प्यारी हुई, आज उनकी तदफीन हुई। दुआ फरमाइए अल्लाह उस मासूम बच्ची के और भी दर्जात बुलंद फरमाए, और उनके घर वालों को सब्र जमील नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको ईमान पर जीना, ईमान पर खात्मा नसीब फरमाए, सुकून और आफियत की जिंदगी बाख़दा फरमाए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन वल आख़िरा, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन वल आख़िरा हसनतन, اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين। اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة। اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم। جزا الله عنا محمد ما هو أهله، صلى الله تعالى عليه وسلم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته وذرياته وأولياء أمته وعلماء ملته وأحبابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين।